तीन भैणा होंदियां ने ते एक सब तो छोटा भरा होंदा ते उन्हूं जन्म तो भी कुड़ी नूं चंगा नहीं समझा जांदा। यह आख्या जांदा कि कुड़ी पत्थर जंपी, एक तो घर के गरीबी होनी तो फिर वह कुड़ी ने लोगों दियाँ कणकां तक वढ़निया। एक जिमीदार जट जिमीदार परिवार तो संबंध रखती सी, लोगों के ही खेतों च कणकां वढ़निया, घर च कणक ना होनी तो फिर यह होंदा कि शायद मेरी जिंदगी बदल जाए हुण कि मेरा हुण विआह होण लग्गिया। पर विआह तो बाद भी वह कुड़ी दे नाल कुटमार होंदी है, कुटमार करके घर तो बाहर कढ़िया जांदा। जिवें भैण होरी दसदी है कि छोटा एक मेरी गोदी च एक मेरा छोटा जिहा बेटा, मैनूं इह समझिया गया भी पत्थर है, तीजा पत्थर घरे आ गया। जदों मेरा जन्म होया तो मैनूं दो दिन तक किसी ने जक्या नहीं, अच्छा किसी ने वेख्या नहीं। ਉਹਦੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਮੰਮੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਮੰਮੀ ਦਾ ਜੋ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੋਇਆ 13 ਕਿੱਲਿਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, 13 ਕਿੱਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਸੀਗੇ। ਅੱਛਾ 13 ਕਿੱਲਿਆਂ 'ਤੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਮੇਰੇ ਵੇਖਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੁਰਤ ਸੰਭਾਲੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗਰੀਬੀ ਆ ਗਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ, ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨ। ਕੀ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਕਰਦੀ? ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਕਣਕਾਂ ਵੱਢਣੀਆਂ, ਨਰਮੇ ਚੁੱਕਣੇ, ਦਰੀਆਂ ਖੇਸ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੁਣਨੇ। ਤੇ ਲੋਕ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਇਹ ਜੱਟਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਪੇਟ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਾਉਂਦਾ ਵੀਰੇ। ਜਦੋਂ 5ਵੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਆ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿਉ, ਇਹ ਇਹਦੇ ਘਰ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਮੇਰਾ 14 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕਰਤਾ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਦਾ ਵੀ ਵਿਆਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ। ਆਪਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੀਗੇ ਵੀ ਚੱਲ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਨਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਪੇਕਿਆਂ ਦੇ ਘਰੇ ਚੱਲ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵਧੀਆ ਸੁੱਖ ਮਿਲੂਗਾ, ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁਖੀ ਹੋਣਾ। ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲਾਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਵੀ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁੱਟਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਐਡਮਿੰਟ ਕਰਵਾਉਣਾ ਪਿਆ। ਅੱਛਾ, ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਚੱਕ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਐਡਮਿੰਟ ਕਰਵਾਇਆ। 2 ਮਹੀਨੇ ਮੈਂ ਐਡਮਿੰਟ ਰਹੀ ਉੱਥੇ ਹੋਸਪਿਟਲ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 7ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ। 7ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਜਦੋਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2 ਮਹੀਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ ਹੋਸਪਿਟਲ। 4 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆਈ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਵੇਚਤੀ ਸੀ। ਕਾਰਨ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਮੁੰਡਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੁੰਡਾ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ? ਠੀਕ ਆ, ਇਹ ਕਾਰਨ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੁੰਡਾ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ। ਹਸਬੈਂਡ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਕਰਨ, ਕੁੱਟਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਾਹਰ ਸਿੱਟਿਆ ਕਰਨ, ਸਾਡੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਠੀ ਪਾਈ ਵੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਬਾਹਰ ਝਾੜ ਬੂਟ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਟਿਆ ਆਉਂਦਾ ਸੀ। ਐਂ ਕਲੇਸ ਵੱਧਦਾ ਵੱਧਦਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰਿੰਕ ਕਰਕੇ ਆਏ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਮਾਰਿਆ, ਘਰੋਂ ਕੱਢਤਾ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੁੰਨੀ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਚੱਪਲ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਵੀ ਨਿੱਕਰ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਸੀ। ਇਸ ਲੋੜ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰੋਂ ਕੱਢਿਆ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਲਾਂ, ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਵੀ ਗਰੀਬ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਘਰੋਂ ਕੱਢਤਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ 2-3 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਇਹਨੂੰ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਘਰੇ ਬਿਠਾਈ ਰੱਖੋਗੇ, ਇਹਦਾ ਬੱਚਾ ਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਲੋਂਗੇ, ਕੀ ਕਰੋਗੇ। ਸਾਰੇ ਆਂਢ ਗਵਾਂਢ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਰਿਜ ਕਰਤੀ। ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਰਿਜ ਕਰਤੀ, ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸੋਚੀ ਵੀ ਚੱਲ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਅੱਗੇ ਵਧੀਆ ਹੋਊਗਾ, ਵੀ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਚੰਗਾ ਹੋਊਗਾ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਬਸ ਕਿਸਮਤ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਉਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਨਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਹੀ ਕੁਛ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਨਾ ਕੀਤਾ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਲਿੱਤਾ ਆਪਦੇ ਆਪ 'ਚ। ਉਹ ਮੇਰਾ ਇਕੱਲੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਈ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ। ਮੈਂ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਲਿੱਤਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਦੇਗੇ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿੱਦਾਂ ਲੰਘੂਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਦੇ ਆਪ 'ਤੇ ਸਟੈਂਡ ਹੋਣਾ ਹੋ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ। ਬਹੁਤ ਹੋਈਆਂ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬਸੀ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਸੀ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਮੀਆਂ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਮੀਆਂ। ਹਾੜਿਆਂ 'ਚ ਮੈਂ ਜਾਣ ਲੱਗੀ ਜਦੋਂ ਅਤੇ ਬਸ ਇੱਦਾਂ ਦਾ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਿਹਾ। ਕੀ ਆਖਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ? ਉਦੋਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਗੱਡੀਆਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਐਂ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਰੈਕਟਰ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਉਂਗਲਾਂ ਉੱਠੀਆਂ। ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਵੀ ਇਹ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬਸੀ, ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਇਆ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬਸੀ, ਵੀ ਇਹ ਹੁਣ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਭਾਲਦੀ ਸੀ।
बाहर निकलना चाहती सी घर चो। हाँ हूँ मैं मतलब कि भी सौकण सौकने की है तो सरीक टू ठीक है ब्लैकिया तो साक तो होर काफ़ी मूविया ने मिस कीतिया तो बहुत कीतिया। सत श्री अकाल तुसी देख रहे हो घैंट पंजाबी। हमेशा कोशिश ये करते होंने कि वह तियां जां भैणां की कहानी दिखाईए जिहड़ियां जिंदगी दे विच कुछ करना चाहुंदियां ने या जिहड़ियां जिंदगी दे विच कर चुकियां ने पर उन्हां दी जिंदगी का संघर्ष बहुत रहिंदा है। एक कुड़ी जिहनूं तुसी अक्सर गुरचे चित्रकार दीआं फिल्मां दे विच वड्डे पर्दे दीआं फिल्मां दे विच शॉर्ट फिल्मां दे विच देखदे हो वह कुड़ी का नाम मंजू माहल है जिहदा बचपन की शुरुआत इत्थों हुंदी है कि उह तिन भैणां हुंदियां ने तो एक सब तो छोटा भरा हों तो उन्होंने जन्म तो भी कुड़ी ने चंगा नहीं समझा जाता। यह आख्या जाता है कि एक कुड़ी पत्थर जंपी एक तो घर के गरीबी होनी तो फिर वह कुड़ी ने लोगों दिया कणक तक वढ़निया एक जिमीदार जट जिमीदार परिवार तो संबंध रखती सी लोगों के ही खेतों च कणक वढ़निया घर च कणक ना होनी तो फिर यह होंगे कि शायद मेरी जिंदगी बदल जाए हूँ कि मेरा हूँ विआह हो लगे पर ब्याह तो बाद भी वह कुड़ी दे नाल कुटमार हुंदी है कुटमार करके घर तो बाहर कढ़िया जाता जिवें भैण होरी दसदी है कि छोटा एक मेरी गोदी चक एक मेरा छोटा जा बेटा हुंदा है तो किवें जिंदगी का संघर्ष रहिंदा वह कुड़ी का किवें वह शॉर्ट फिल्मों के आँदी है वड्डियां फिल्मों के आँदी है गलबात अज मंजू माहल भैण नाल करांगे। मेरे नाल भैण मौजूद है भैणे बहुत बहुत स्वागत है घैण पंजाबी दे। शुक्रिया भी तुहाडा भी ठीक हो तुसीं वधिया वधिया। अच्छा तो भैणे आपां जिंदगी दा जिवें मैं थोड़ी जी किस्सा भी दस्सिया है ना साडे दर्शकां नूं जिंदगी की कहानी थोड़ी शुरू कितों होंगी है ना किवें दा परिवार होंदा वह जरूर जिंदगी की शुरुआत जरूर करके तो आप अखीर तक दसांगे कि घटनावां होंदियां जरूर दसो अपनी जुबान। हाँ जी शुरुआत भीर जी मेरे जन्म तो होंगी है मेन गल तो यह मेरा जो जन्म होंगे है ना तो उस तो उस टाइम मतलब दो भैन मेरिया पहला है। अच्छा तीजे नंबर पर मेरा जन्म होंगे। अच्छा ठीक है तो तीजे नंबर पर मेरा जन्म होंगे मैं यह समझा गया भी पत्थर है तीजा पत्थर घर आ गया। अच्छा ठीक है चंगा नहीं समझा गया जो तो मेरा जन्म होया तो मैंने दो दिन तक किसी ने जकया नहीं। अच्छा किसी ने वेख्या नहीं ठीक है मदर मेरी बीमार ही से पे सके तो दूजे दिन मेरी शाम को मेरे भूआ जी आए बड़े मेरे भूआ जी उन्होंने आके मैंने जकया उन्होंने मैंने दुध बाद पियाया है ना जो भी बच्चों का होंगे वो किया समझ मेरी भूआ ने यह गल कही भी एदा की कसूर है भी तुम इन इदा सिट रखे उस तो बाद बस ऐ चलता गया तो नहीं किसी ने मतलब कि समझी वह चीज़ फिर उस तो बाद मतलब कि भी जो चलो पाँच तीन चार साल मतलब कि पाँच साल लंघे फिर मेरे ब्रदर का जन्म होया। ठीक है ब्रदर का जन्म होया मेरे का ब्रदर के जन्म तो बाद मतलब कि मैं मेरी दादी जी प्यार कर लगे चंगा समझ चंगा समझ लगे उस तो बाद भी जे ये आई तो मुंडे नू नाल लेके आई। ठीक है ठीक है तो फिर बस हाँ इदा ही चलता गया फिर उस तो बाद चलो वधिया ऐ नहीं हैगा मेरे दादी मैनू वधिया प्यार करदे सीगे ते फिर उस तो बाद भैणे जिवें तुसीं दसदे हो है ना कि घर दे विच गरीबी बहुत सी एक तां कुड़ियां होणियां तिन ते एक घर दे हालात इहो जिहे होणे ते फिर उह जिंदगी दा संघर्ष किवें दा रहिंदा। गरीबी दा वीर जी साडे ते बहुत ज़्यादा सी जिवें जिवें मैं वड्डी हुंदी गई उस हिसाब नाल मैनूं घर दा पता लगन लग्गा वी आह चीज़ इदां होणी आ इदां होणी आ है ना वी आपदी लाइफ दे विच जो मतलब कि चार लाड़ बच्चा दे हुंदे ने वह तो बचपन तो भी वह भी अधूरे सीगे। ठीक है उस तो बाद माँ प्यो ना जो माड़ी मोटे आप वड्डे होए ठीक है ये मेरे डैडी मतलब कि दिहाड़ी करते सीगे पहला साढ़े बहुत वधिया सारा कुछ सीगा उस तो बाद कोई कुछ गल्लां होईयां ते पहले ये गल भी मैं जिथे मेरी जानकारी उथे ये गल्लां मैनूं पता लगियां भी थोड़े 13 किले सी हैना बहुत शाही परिवार सी थोड़ा एक हैना वड्डे वड्डे दरवाजे वाले घर हवेलियां सी थोड़ियां हवेलियां सी ते फिर एक पासे ओहो के ओही जिमीदारां दा परिवार ओही जट्टां दा परिवार हैना भी दिहाड़ियां करन लग गया दिहाड़ियां करन लग गया बहुत वधिया जदों मेरी मम्मी दा रिश्ता होया सीगा मेरे फादर साहब कल्ले कल्ले सीगे ते मम्मी दा जो रिश्ता होया 13 किल्लां जमीन होया सीगा 13 किल्ले जमीन दे सीगे। अच्छा 13 किल्लां ते रिश्ता होया सीगा बस उस तों बाद भी ऐ कोई प्रॉब्लमां होईयां जां की होईयां चलो उदों तां आपां छोटे सी नहीं पता सी ना इन्हां चीज़ां दा पर मेरे वेखदे वे जदों मैं सुरत संभाली मतलब साढ़े ते इन्नी क गरीबी आ गई सीगी कि मेरी माँ नूं भी दिहाड़ियां करनियां पईआं ते मेरे फादर साहब नूं भी। अच्छा ठीक है उन्हां नूं भी दिहाड़ियां करनियां पईआं नाल मैं भी जांदी सी दिहाड़ी करन की दिहाड़ियां करदी सी लोकां दे खेतां दे विच कम्म करना कणकां वढ़नियां नरमे चुकणे दरियां खेस लोकां दे बुणने जो भी मतलब कि हुंदा कम्म वह सारा मतलब कि असीं मां मावां धीआं ने कम्म कीता मेरी माँ ने बहुत मेहनत की लोगों की मिट्टियां लाउण जांदी नरमे चुकण जांदी कपड़े भी सिउंदी सी मेरी मम्मी लोगों के
ਉਹ ਗੱਲ ਵੀ ਸੀ ਹਨਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਬਚਪਨ ਤੁਹਾਡਾ ਬੀਤਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹਨਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਵੀ ਕਰੀਆਂ ਇੱਕ ਉਹ ਸ਼ਾਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਹਵੇਲੀਆਂ ਸੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸੀ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਉਹ ਕੀ ਕਿੱਸਾ ਸੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਬਸ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿਕ ਗਈ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਸੀਗਾ ਹਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਵਿਕ ਗਈ ਸਾਨੂੰ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨੀ ਪਈ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਦੇ ਚੱਲ ਮਾਂ ਪਿਓ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦਿਹਾੜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾਲ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨ ਤੇ ਨਰਮੇ ਚੁਗਣੇ ਕਣਕ ਵੱਢਣੀ ਤੇ ਲੋਕ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਇਹ ਜੱਟਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸੁਣਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਹਨਾ ਕੀ ਕੀ ਆਖਿਆ ਸੀ ਭੈਣੇ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਬਸ ਵੀ ਹੁਣ ਇਹ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿੱਦਾਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਇਹ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਐਂ ਕਰਦੀਆਂ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦੇ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਛਾ ਪਰ ਪੇਟ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਾਉਂਦਾ ਵੀਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪੇਟ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਆਹ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈ ਗਈਆਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਕੇ ਤੋਰ ਦਿਓ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਵਿੱਚੇ ਰਹਿ ਗਈ ਵਿੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀਗੀ ਮੈਂ ਪੰਜਵੀਂ ਕਲਾਸ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਪੰਜਵੀਂ ਕਲਾਸ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪੰਜਵੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਆ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿਉ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਆਪਦੇ ਘਰ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ 14 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕਰਤਾ ਜਦੋਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਦਾ ਵੀ ਵਿਆਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਅਗਲੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਕੁਛ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਧੀਆ ਚੱਲਿਆ 5-6 ਮਹੀਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਰਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੀਗੇ ਵੀ ਚੱਲ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਨਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਪੇਕਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਚੱਲ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵਧੀਆ ਸੁੱਖ ਮਿਲੂਗਾ ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁਖੀ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮੇਰਾ 5-6 ਮਹੀਨੇ ਲੰਘੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ 5 ਮਹੀਨੇ ਬੇਟਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲਾਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਵੀ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁੱਟਿਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁੱਟਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਐਡਮਿਟ ਕਰਵਾਉਣਾ ਪਿਆ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਚੱਕ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਐਡਮਿਟ ਕਰਵਾਇਆ 2 ਮਹੀਨੇ ਮੈਂ ਐਡਮਿਟ ਰਹੀ ਉੱਥੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 7ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ 7ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਜਦੋਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2 ਮਹੀਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ ਹੋਸਪਿਟਲ 4 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆਈ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਵੇਚਤੀ ਸੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੇਚ ਕੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨੇ ਆਪਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਲੇਸ਼ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇ ਸਾਡੇ ਕਾਰਨ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਮੁੰਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁੰਡਾ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਠੀਕ ਆ ਇਹ ਕਾਰਨ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੁੰਡਾ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਹਸਬੈਂਡ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਕਰਨ ਖੁੱਟਦੇ ਖੁੱਟਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਾਹਰ ਸਿੱਟਿਆ ਕਰਨ ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਠੀ ਪਾਈ ਵੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਬਾਹਰ ਝਾੜ ਬੂਟ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਟਿਆ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਐਂ ਕਲੇਸ਼ ਵੱਧਦਾ ਵੱਧਦਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰਿੰਕ ਕਰਕੇ ਆਏ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਮਾਰਿਆ ਘਰੋਂ ਕੱਢਤਾ ਘਰੋਂ ਕੱਢਤਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੁੰਨੀ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਚੱਪਲ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਵੀ ਨਿੱਕਰ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਸੀ ਇਸ ਲੋੜ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰੋਂ ਕੱਢਿਆ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਲਾਂ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਵੀ ਗਰੀਬ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਘਰੋਂ ਕੱਢਤਾ ਬਸ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਪਿਆ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਰਹੀ 2-3 ਸਾਲ ਮੈਂ ਵਧੀਆ ਚਲੋ ਨੰਗੇ ਆਪਣੇ ਹੈ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਚਲੋ ਆਪਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਸੀਗੇ ਗਰੀਬ ਸੀ ਕੁਛ ਵੀ ਸੀ ਪਰ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ 2-3 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਇਹਨੂੰ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਘਰ ਬਿਠਾਈ ਰੱਖੋਗੇ ਇਹਦਾ ਬੱਚਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਲੋਗੇ ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਸਾਰੇ ਆਂਢ ਗਵਾਂਢ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀਗੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਕੇ ਮੇਰੀ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਰਿਜ ਕਰਤੀ ਅੱਛਾ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਰਿਜ ਕਰਤੀ ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸੋਚੀ ਵੀ ਚੱਲ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਅੱਗੇ ਵਧੀਆ ਹੋਊਗਾ ਵੀ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਚੰਗਾ ਹੋਊਗਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬਸ ਕਿਸਮਤ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਉਹੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਨਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਨੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਹੀ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਨਾ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਕੇ 7-8 ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਕੱਟੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਲਿੱਤਾ ਆਪਦੇ ਆਪ 'ਚ
तो मेरा कली का फैसला से मेरा परिवार कोई सहमत नहीं उस चीज़ मैं ये फैसला लिता भी जो अज मेरे बच्चे ये नहीं कर देंगे मेरी पूरी जिंदगी कि लंघूगी मैनू आपदे आप तो स्टैंड होना होगा। फिर मैं उतो फिर वापस आ गई वापस आई तो घर मम्मी डैडी को आ गई फिर उस तो बाद बस दो तीन साल इदा लंघे है ना। फिर मैं ये होया भी मतलब के भी मैं कुछ करना चाहिए बने इतने सवाल एक मेरा यही कि अक्सर है ना भी जो दो विआह हो जाने दो विआह टुट जाने है ना कुछ लोगों ने मौका मिल जाता है ना लोगों हाँ। कि पहला नहीं बसी हुण भी नहीं बसी हुण भी नहीं ये गल्ल हुई बहुत हुई थी बहुत हुई थी किसी ने यह नहीं देखा मेरे रिश्तेदार ने ज मेरे आंढ़ गुआढ़ ने किसी ने यह चीज़ नहीं देखी मैनू कि तकलीफ है ये नहीं देखी ये चीज कहें जी उ नहीं बसी तो इतने भी नहीं सिर्फ मैं बच्चे लिए मैं इस चीज़ सोच के आई कि मैं जे मैं कुछ करूँगी तो बच्चे लिए कर लूँगी नहीं मेरे बेटे लिए होर कितने कुछ नहीं है बचपन रोलता से। फिर मैं मतलब कि इदा ही चलता रहा फिर मेरी एक सहेली मतलब सी जिते मम्मी होर रेंदे सी पहला पिंड रेंदे सी मेरी मम्मी होर फिर असीं बठिंडे आ गए सी मेरी मैरिज तो बाद बठिंडे हो शिफ्ट हो गए सी मेरे फादर साहब इतने लगे से बठिंडे 2500 रुपये दिहाड़ी मतलब कि महीने का मिलता से उन्होंने फिर वो बठिंडे आए थे उन्होंने करके इतने बठिंडे से जो रहन लगे तो उन्होंने मतलब कि गवांढ़ ची एक मेरी सहेली सी वो मतलब के भी उन्हें मैनू कहा कहती भी तू इदा जो बंदा डिप्रैशन रहन लग जाता जो आह चीज़ा होना है ना मैं बहुत ज़्यादा डिप्रैशन च ही हो गई सी तो मैं समझ नहीं लगती सी कुछ घर बैठे रहना है ना सिलाइया कढ़ाइया चलो कि चिर बंदा सिलाई करके भी कि टाइम पास कर लूंगा बच्चे की पढ़ाई भी करवानी सी फिर मैं ये चीज़ा उन्हें मैंने कहा मेरी सहेली ने कहती भी तू इदा करके भी मैं जानी हाँ इदा करके जो खाड़े लगते होंगे सके पंजाबी सिंगर के खाड़े लगते हैं स्टेजा लगदिया होंगे सी उदो वो प्रोग्राम चलता हों संदली पीड़ा ठीक है वो बैक साइड से मतलब कि चार पाँच मुंडे भंगड़े वाले होंगे सके दो तीन कुड़िया होंदिया सी नाल उदा मैं उदे नाल काम कर लग गई अखाड़े च जान लग गई अच्छा अखाड़े च मैं जान लगी जो तो बस इदा उदो भी फिर लोगों ने बहुत कुछ किया उदो भी लोगों ने कहा यह बाहर जाती है गड्डिया से चढ़ के जाती है ये करती हैगी मतलब कि मेरे करैक्टर से बहुत उंगलों उठिया यही चीज़ हुई भी ये उत्थे नहीं बसी दोबारा होया उत्थे नहीं बसी भी ये हुण आ चीज़ा भालदी सी बाहर निकलना चाहती सी घर चो ये चीज़ा सुनिया लोगों को फिर मैं भी आख्या अपने भी जट्टा की कुड़ी कंजरखाने कंजरखाने कंजरखाना तो कहें ही लोग इस चीज़ में तो नॉर्मल गल है तो कहनी कहनी है इन्होंने किसी कोई ये नहीं देखता अगले की तकलीफ भी मूहरे अगे उन्होंने किन्नी क तकलीफ है जो कि दुखी हैगा वो चीज़ तो अगला देखते नहीं गए लोग भी चाहे उन्होंने किसी चीज़ की जरूरत है जो ये आपके पेट लिए कर रहा या बच्चे लिए कर रहे वो चीज़ तो उन्होंने किसी नहीं दिखी गई ये चीज़ दिखी भी हाँ ये गड्डिया चढ़ के जाती है तो ये इदा कर दी है गैर मर्दा बहुत कुछ ये गल् सुनने मिली फिर चलो हौली हौली बस अं चलता रहा कम तो इन्हें विराट मतलब कि भी इन्हें 10वीं कर ली सी विराट ने ब्रदर ने मेरे 10वीं की फिर ये थिएटर कर लग गया तो साढ़े परिवार के एक्टिंग लैन के कोई नहीं है ठीक है सब तो शुरुआत पहला विराट ने की विराट जो कॉलेज टाइम से एक्टिंग कर लग गया है ना थिएटर कर लग गया फिर हौली हौली चल ये कन्नी मैं आए जो हो गया भी चल ये कुछ करूँगा भी ये साड़ी इस पीढ़ी तो लैके जिम्मे असं दुख भोगते आए हैं है ना भी ये तो भी यदा कुछ ना कुछ अगे बनूंगा ठीक है भी ये चलो वधिया लाइन च ही पै गया विराट पै गया फिर हौली हौली चल मैनू भी शौक पैन लग्या इस चीज़ का भी मैं कहती मैं घर वेली बैठी की करूँगी भी चल विराट मैं नाल लै जाता जो असं रहसलां करते ये तो उदो मैं नाल लै जाता मैं ये इन मैं वेखती सारा कुछ है ना भी ये किदा रहसल करते किदा काम करते इन्होंने नाल मैं कुड़ियों भी देखती ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ ਰਹਿਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ਹੌਲੀ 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 ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਵੀ ਐਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਥੀਏਟਰ ਕਰਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਡਮ ਫਿਰ ਮੈਂ ਥੀਏਟਰ ਕਰਨਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨਾਲ ਵਿਰਾਟ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਈ ਥੀਏਟਰ ਕੀਤਾ ਮੈਂ 5-6 ਸਾਲ ਵਧੀਆ ਥੀਏਟਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਥੀਏਟਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵੀ
मन एक बार फिर टुट गया, ऐ जो हो गया भी छोड़ो भी कुछ नहीं इस काम च, आपदे जो दिहाड़ी करनी वो करो। ठीक है, फिर मैं घर बैठ गई, फिर मैं ऐ जो हो गया भी नहीं। चलो इन्हें विराट आपका काम करता, विराट आपका करता रहा, मैंने फिल्मा की जो भी है ना काम किया विराट ने। फिर उस तो बाद मतलब कि विराट का एक्सीडेंट हो गया। अच्छा, जो मेरी दोबारा शुरुआत होंगी है, विराट का एक्सीडेंट हो गया जो विराट घरे एड्रेस्ट से। मैं विराट ने दो तीन महीने मेरे तो पूरा मत्था मारा, तू कम कर, तू घरों बहर निकल, जो तेन मैं नहीं कुछ कहता तू घरों बहर जा कम कर। भी जो तेन असी परिवार तेन ये चीज़ की वो करते हैं भी तू आदा काम कर, ऐदा ना बैठ, ऐ बैठ के जीवन ना नगा आपका। फिर मैं हौली हौली चलो मैं क्या भी ठीक है मैं करूँगी काम। इन्हें मैंने दो तीन महीने मेरे से लाए तो मैं मतलब कि इस चीज़ को वह किया। फिर मेरे मन में भी होया भी नहीं मैं फिर कुछ करना चाहिए, मैं हिम्मत नहीं हारनी। ठीक है, मैंने कुछ करना चाहिए गा। फिर मैं चल विराट को कहता, विराट ने मैं मतलब कि सब तो पहला मेरे को फोन नहीं होंदा सी। ठीक है, फोन नहीं होंदा सी, विराट ने मैनू अपना फोन दिता, कीपैड वाला जिहड़ा होंदा फोन वह मैनू अपना दिता। उहदे ते मैनू इहने फेसबुक आईडी बना के दिती मेरी। ठीक है, फेसबुक आईडी बना के मतलब कि भी सारा मैनू फोन चलाना सिखाया, मैनू गलबात करनी सिखाई। फिर उस तो बाद विराट ने प्रिंस कमलजीत नाल मेरी गल करवाई। ठीक, वो सर उन्होंने मेरी गल करवाई कोटकपुरे तो, उन्होंने मेरी गल करवाई, उन्होंने मैं सानू मीटिंग का टाइम दिता। मीटिंग का टाइम दिता, असी फस्ट मीटिंग उन्होंने जो करके आई सी उस दिन, असी दो तीन नाल मीटिंग रखी सी उत्थे, पर सानू मिले प्रिंस कमलजीत सर, होर सानू कोई नहीं मिले। उन्होंने साडे नाल कह के टाइम दे के मतलब कि सानू कोई नहीं मिलिया सीगा। असी इत्थों गए, विराट का कोई दोस्त सीगा, उन्होंने मतलब कि उन्हां दी असी गड्डी मंगी, विराट नू उदा ही व्हीलचेयर ते मैं लेके गई नाल, भी तू मेरे नाल चल, मैं कल्ली कुछ नहीं कर सकती। विराट नू उदा ही मैं नाल लेके गई, असी उन्होंने जाके उत्थे मिले प्रिंस सर नू, उन्होंने मिले तो उन्होंने मतलब कि साडे नाल मैं बहुत एप्रीशिएट किया। हाँ, एप्रीशिएट किया, उन्होंने बहुत सपोर्ट की मेरी। उन्होंने मैंने ये चीज़ कही भी तेनों असी एक बार तेरी एंट्री करवा दें, भी आर्टिस्ट साढ़े को पूरे फिल्म असं शुरू करनी है, तेरी एंट्री करवा दें। मैं कहा चलो कोई गल नहीं, तुम मेरी एंट्री करा दो। तो असं उन्होंने गलबात करके आ गए, तो तीसरे दिन सानू उन्हों का फोन आता गा भी इदा करके भी तुम अपना नाप भेज दो, नाले तो नाले जुत्ती का नाप सारा सानू सेंड कर दो, भी इन्ने दिन का थोड़ा काम है। पहले दिन मैं सत्त दिन का काम से मेरा पहली मूवी के सत्त दिन मेरे लगने से। उन्होंने मैं जो मतलब कि वह किया, मैं भी ऐ हो गया चलो मैं करूँगी काम। तो चलो उन्होंने मैं किया, उन्होंने मैं जी डेट दिती, तो उस डेट पर मेरा फिर मन हो गया भी मैं नहीं जाना। क्यों? मैं ये चीज़ हो गई मैं नहीं जाना, मैं काम नहीं करना। मेरे मम्मी ने मैं बहुत जोर लाया, बहुत मम्मी ने समझाया, विराट आप की शूटिंग पर गया हुआ सगा, बहुत मेरी मम्मी ने मतलब कि भी ये चीज़ मैंने कही भी तू जा जा, मैं क्या मैं नहीं जाना, मैं तो काम करना ही नहीं गा। तो मेरी मम्मी कहने सारा समान तैयार, बैग आपका तैयार कर रखे, मैं आप भी तैयार हो गई कि मैं शूट तो जाना ही नहीं गए, मैं पता ही नहीं उत्थे की होगा। मैं जो कभी बाहर ही निकली सूरतगढ़ जाना सगा, जो मैं बाहर नहीं निकली मैं पता नहीं भी की होना की ना होना अगे जाके। फिर मैं उतों मैं क्या मैं नहीं जाती, साढ़े ग्यारह बजे बठिंडे तो ट्रेन सी सूरतगढ़ में जाने, तो मेरे मम्मी मतलब कि भी घरों चले गए, तो जाके उतो आटो वाले ले आए, साढ़े महल्ले रहा मुंडा उन्होंने बुला लिया। आटो वाले मुंडे ने मेरी मम्मी कहती भी जिन्ना चिर ये ट्रेन के बैठे ना ट्रेन चले ना तू वापस नहीं आना, तू ये कोले खड़ा रहना। अच्छा, हाँ उन्हें मतलब कि भी मैनू मैनू धक्के बिठा के लै गया, कहता नहीं दीदी तुम छड़ के आऊँगा मैं तुम्हें आया कुछ नहीं होंदा। तो जो मैं बिठा के लै गया तो मुड़ के उत्थे जाके उन्हें उदा ही किया, ट्रेन च मैं बिठा के मुड़ के तो मेरे को खड़ा रहा, उतर नहीं दिता मैं ट्रेन च, उन्हें जिन्ना चिर ट्रेन चली नहीं ट्रेन च रहा। मैनू इस चीज़ का ऐसा भी अगे जाके मैं किदा किसी को मिलूंगी कितने पहुंचूंगी, ये चीज़ का डर होंगे ना मन के, मैं इस चीज़ का डर से भी मैं कितने जाऊँगी, सूरतगढ़ कभी गई नहीं, पता नहीं किन्नी क दूर सूरतगढ़ है, तो कितने मैं उत्थे किवें पहुंचूंगी, अगे जाके मैं किवें उन्होंने काम करूँगी। फिर मतलब कि भी इदा चलो मैं करते कराते उत्थे पहुँच गए, पहुंची तो मैं मतलब कि भी जिथे उन्होंने मैं रूम लैके दिता सी होटल के, उत्थे मतलब कि रूम दे मेरे नाल सीगे अपने पटियाले तो मैडम का
वो मेरे नरू मैडम हो गए है ना, तो उन्होंने मैनू बाबा हौसला जो दिता जिमें कह देंगे भी कोई गल नहीं कुछ नहीं होंगे। फिर उस तो बाद मतलब कि सारी टीम जी मतलब मिल गई, फिर मैं बरना अपने मानसा के आर्टिस्ट मिल गए, काफ़ी मतलब कि आपके एरिए आर्टिस्ट मिले मैं, मतलब कि अजय हौसला जहा हो गया भी नहीं भी आ कुड़ियाँ काम कर दें, मैं कली नहीं करती। कुड़ियाँ जो मैंने मिली ये चीज़ होगी, जो तो दूसरे दिन सवेरे अं सैट पर गए, सैट पर मैं उड्डे उड्डे कैमरे वेख के डर गई, घबराहट हो गई भी मैंने फिर आए हो गया, मैं नहीं करना काम, मैं नहीं काम करना, मैं नहीं जाना, मैं उत्थे फिर बैठ गई, मैं सर फोन किया भी सर मैं नहीं काम करना, प्रिंस सर को कहा, प्रिंस सर कहते कुछ नहीं होंगे तेन कुछ नहीं है तो चुप करके तुरा तैयार हो, तैयार हुई तो उन्होंने मैं मतलब कि भी बैंटी के बुलाया, बैंटी के पंगू मैडम, सतवंत मैडम, तो अनीता देवगन मैडम, इन्होंने मैं मिलाया, इन्होंने मैं मिलाया, कुछ गलबात की, मैं इन्होंने ये चीज़ कह के भी थोड़ा असं क्राउड के रख सकते हैं, मैं फिर इन्होंने मूवी के मामी का करैक्टर दिता, वधिया करैक्टर दिता, ये चीज़ कह के भी मामी भी तेनों क्राउड के तो मामी का करैक्टर हूँ तू करना भी आ कुड़ी तो करवा, फिर सर ने यह गल कही, ठीक है। फिर उस तो बाद चलो मैं काम किया, सत्त दिन वधिया काम किया, उस तो बाद बस ए चलते चलते हूँ फिर शॉर्ट फिल्मा कीतियां, आप दियां भी शॉर्ट फिल्मा कीतियां, तो फिर गाने तो काफ़ी किते ने, तो उस तो बाद फिल्मा च देखने लग गए है ना। हाँ हूँ मैं मतलब कि भी सौकण सौकने की है, तो शरीक टू, ठीक है, ब्लैकिया, साक, तो होर काफी मूवियां ने, वैसे कीतियां अच्छा। तो बहुत कीतियां ने, ठीक है, हुण तां जे काफी चीज़ आने वालियां भी ने। अच्छा अच्छा, तो भाई बहुत सोहना है ना थोड़ा संघर्ष रहा है ना, कि तुम डोले नहीं है वो चीज़ों को, तो वो चीज़ों बहुत आपके सीने पर हंडाया है। डोलना भी नहीं आया, पता की होंगे गा जो अपन पता ये लग जाता ना भी जे हम मतलब थाली च रोटी पई है जिन्ना चर आप चक के मूँह च ना पावे उन्ना चर पेट नहीं भरता अपना, सही गल है, ठीक है, भी अपन पता भी आप कम करना है, दिहाड़ी करनी, कुछ भी करना है, दिहाड़ी करते हैं चाहे आप कोई वधिया काम करते हैं कुछ भी करते हैं, पर वो चीज़ आपको करनी पैनी है, ये नहीं है भी आप कोई लिया के चीज़ कह दू भी हाँ मैं तेरे लिए लिया तो तू चक ला, चकनी पैनी, हाँ ये चीज़ कोई नहीं कर सकता, ठीक है ना। ये चीज़ा होंगे आप मेहनत करने वालों तो मैं कदे भी नहीं डरती, हूँ भी नहीं, हूँ भी मैं जो भी हो मेहनत करूँगी, देखो गल जी दुनिया होंगी है ना फिल्मी लाइन होंगी है कले हो तुम है ना, कभी किसी ने फायदा चकन की कोशिश करी हो माड़ी अख रखी हो माड़ी निगाह रखी हो फिर देखो आप मैनू नहीं इस चीज़ का पता भी मैं लोगों ना की होंगे की नहीं होंगे है ना, पर मेरे नाल अज तक नहीं ये चीज़ हुई, हुई नहीं, नहीं मेरे नाल ये चीज़ अज तक नहीं हुई ना, आप ये चीज़ कही मेरे नाल पता नहीं तो विराट करके नहीं हुई, मैनू मौका ही काम ही उदा मिले ज मेरे काम वेख के काम मिले मैनू नहीं इस चीज़ का पता, पर मैं इन्ना पता भी मेरे ना अज तक ना तो किसी ने मैं इदा की कोई गल की है ना किसी ने इदा जो कह सा इन्हें आए नहीं कितने मेरे ना कुछ नहीं इदा की कोई गल हुई जो आप सही रहने हो ना, कुछ आप दे भी दम होना चाहिए बंदे ने है ना, सही गल भैने कोई जाते जाते कोई गल शेयर करनी चाहते हो जी रह गई होगी कोई ऐसी गल बयान करनी चाहते हो ऐसी गल तो हूँ कोई जिंदगी की घटना हो घटना तो जिंदगी बहुत घटना तो सू की दस सके हाँ। पर मेरे एक चीज मेरे मन च जी है वह मैं हमेशा ही मतलब कि रही है चलो है ना हाँ। एक बच अपना यह होंगे ना बचपन तो ये चीज़ सोचते हैं भी आप भी आ चीज़ आप इदा बनना है हाँ, हाँ। जो पढ़ते हैं है ना जो मैं शौक से मैं ये शौक सगा भी मैं पुलिस लाइन च जाना ठीक है मैं पुलिस भर्ती होना मेरी ये सोच सी हमेशा भी मैं पुलिस भर्ती होव तो वधिया जॉब लवा पर उस सपना होया नहीं वो पूरा नहीं होया वो चीज़ पूरी नहीं हुई वो चीज़ आपके मन में ऐ जो रहा भी मैं नहीं मैं अज भी ए लगता भी मैं जे कि मैं मौका मिल जाए तो मैं ये मौका कदम गवा होना भैने बहुत जिंदा दे गल करते हो बहुत सोहनिया गल करते हो ना तो जोड़े लोग देख भी रहे उन्होंने भी लूं कंडे जिमें शुरुआत की उन्होंने लूं कंडे खड़े होने लाजमी ने क्योंकि कहानियां कुछ ऐसी से सारिया चीज़ों बहुत सुचजे ढंग के नाल हिम्मत के नाल हंडाया है ना सीने पर वधाई दे पात्र हो है ना तो भैने समा दिता सानू बहुत बहुत धन्यवाद दिल दी गल्लां लोगों सामने रखी बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा सो ये साढ़े नाल मंजू महाल सी कुड़ी
जिन्हें बहुत कुछ अपने जीवन के झल्लिया दुख तकलीफा झलिया पर फिर भी डोली नहीं। तो अज वो कुड़ी एक वधिया फिल्मों के फीचर फिल्मों के आ रही है, तो आने वाली फिल्मों भी आ रही है। तो मैं कुछ कहना प्रोजेक्ट्स देखे बहुत सोहना काम करते हैं। वीडियो चंगी लगी तो शेयर जरूर कर दो भैने। थोड़ा आपका भी यूट्यूब एक चैनल है, वह नाम भी। हाँ जी हाँ जी, मेरा चैनल है मंजू महल ऑफिशियल। ठीक है। तो एक विराट महल ऑफिशियल, ये साढ़े दो चैनल चलते हैं। ठीक है, तो जरूर उत्थे देख सकते हैं। हाँ। सो वीडियो चंगी लगी शेयर जरूर कर दियो, तो मैडम होरों का चैनल तो साडा चैनल जरूर सबसक्राइब कर लियो। बहुत बहुत धन्यवाद, देखते रहो घंट पंजाबी। भैन बहुत बहुत धन्यवाद।